किशन सिंह है और मैं यहीं बनारस का रहने वाला हूँ। मेरा सेंटर SR में स्कूल पढ़ा था, RRB NTPC टाइपिंग टेस्ट था। मैं यहाँ पे आया टाइपिंग टेस्ट करने के लिए और जैसे हम लोग एक तो एंट्री की जो सिस्टम हम लोग की थी इतनी लेट थी, एग्ज़ाम के जस्ट पहले हम लोग को एंट्री कराए, मॉक भी देने का अच्छे से मतलब टाइम नहीं मिल पाया। उसके बाद हमने उनसे रिक्वेस्ट किया कि सर इसका जो कीबोर्ड बहुत टफ है और ये समझ मतलब ये इसके जो बटन है बहुत क्लोज थे और बहुत ही कट मतलब पी दाब रहे थे तो ओ दब जा रहा था, ओ दाब रहे थे तो पी दबी नहीं रहा, शिफ्ट बटन दबी नहीं रहा था, किसी और बटन को दबाने जा रहे थे डबल क्लिक हो जा रहा था सर। बिल्कुल। क्या आपने विद्यालय प्रबंधन से इसकी शिकायत की? जो टीसीएस के एम्प्लॉय सब यहाँ पे थे, हमने सर उनसे हाथ जोड़ के विनती किया कि सर कृपया आप मेरा कीबोर्ड सर चेंज करिए, जो मेरे अधिकार के अंतर्गत आता है। मैंने वो बोले मुस्कुरा कर कि क्या इसकी गारंटी कि मैं तुमको दोबारा चेंज करके दूंगा, तुम दोबारा नहीं बोलोगे। मैं बोला सर मुझे एक बार चेंज करके दे दीजिए सर। मैं मुस्कुरा के चले गए सर। मैं रो रहा था क्योंकि सर मैंने तैयारी करके आया था, मुझे पूरा विश्वास था कि मैं निकाल ले जाऊंगा सर। और उस कीबोर्ड सर मेरी ही प्रॉब्लम नहीं है सर, यहाँ मेरे शिफ्ट के जितने लड़के सबका यही प्रॉब्लम है सर। वो इतना क्या नाम है आपका? इसको बोले कहाँ से आप आए हैं? कहाँ से आए हुए हैं? गाजीपुर से। जी क्या मामला हुआ, क्या किस कारण आप परीक्षा नहीं? कीबोर्ड का है बस, ज्यादातर मामला कीबोर्ड का है। सारे बच्चे कीबोर्ड से परेशान हैं। कीबोर्ड बोला गया कि टेस्टेड है, कोई भी कीबोर्ड सही नहीं है। कीबोर्ड प्रॉपर जो अपने रूम पर 40-45 का स्पीड मारता था वहाँ 25 पे नहीं मार पा और सर एक बार सर और यहाँ पर सर कीबोर्ड टाइट बटन इतना हार्ड कीबोर्ड था, कैसे नहीं? मेरा नाम अनुराधा कुमारी है, मैं पटना से आई हूँ। ये क्या नाम है आपका? कहाँ से आई है? पटना से। जी क्या मामला है? मामला ये है कि कीबोर्ड इतना हार्ड था कि कोई भी बटन प्रेस ही नहीं होता। दूसरी बात, एक जो के का जो बटन था वो गायब ही था। जब मैंने हल्ला किया तो उन्होंने मेरा जो एडमिट कार्ड है वो छीन लिया, बोला कि नहीं होगा ऐसा हल्ला करोगे तो। 2-3 भैया लोग थे, वो लोग जब हल्ला किए तब उन्होंने मेरा एडमिट कार्ड दिया और बोला कि सारे बच्चे जब इसी पे दिए हैं तो तुम लोग को क्या प्रॉब्लम हो रही है? एग्जैक्टली जब दो और जाओ। ऐसे उन्होंने ऐसा रूडली बिहेव किया हम लोग के साथ, जैसे वो लोग बोल रहे हैं कि 3 शिफ्ट हुए हैं, वो लोग को प्रॉब्लम है, तुम्हें लोग को प्रॉब्लम है और हम लोग इतना शिफ्ट दबा रहे हैं, हम लोग से ऐसे दबा रहे हैं, कह रहे हैं कि ये देखो काम तो कर रहे हैं और हम लोग दबा रहे हैं तो वो डबल क्लिक हो रहे हैं। इतने हार्ड कीबोर्ड थे उसके। सर मेरा नाम प्रियांश है और सर मेरी एंट्री जो है 4 बजे हुई। सर मैं एग्जिट हुआ हूँ 7:40 पे।